तो हेलो दोस्तों, आज का व्लॉग शुरू होता है एक खतरनाक मोड़ से। मैं अपनी ट्रक लेकर पहाड़ी रोड पे जा रहा था। अचानक सामने से एक तेज बस वाला आ गया। बस यार, एक सेकंड के लिए लगा कि आज तो एक्सीडेंट पक्का है। लेकिन मैंने फौरन ब्रेक मारा, ट्रक को साइड में मोड़ा और भाई थोड़े से फर्क से बच गया। दिल जोर जोर से धड़क रहा था, पर चलो सेफ्टी फर्स्ट और सफर जारी रखते हैं। आगे रोड के और भी डेंजरस मोड़ दिखाऊंगा। वीडियो को लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करना दोस्तों। ट्रक फायर।